ये देखें भाई, इनू असी किस तरीके नाल लानी है चेन नू। ये स्टील वाली चेन हैगी आ, ठीक है। और इनू किस तरीके नाल तेज़ करना है ये देखें। इसको थोड़ा सा यहाँ से पकड़ना है, यहाँ देख लेगा इसको, या ऐसे इस तरीके से थोड़ा सा हाथ को थोड़ा सा ना घुमाना है, ठीक है। थोड़ा गेड़ा देना, ये देखो इस तरीके नाल ये देख, ठीक है। ये स्टील की चेन हैगी आ ते ये दूसरा दंदा वेख लो इस तरीके नाल ऐसे थोड़ा सा हाथ नू घुमाना है, ये गेड़ा देना है हाथ नू थोड़ा सा इस तरीके नाल। देख लो थोड़ा ऊपर कर, ये देखे ना यहाँ से इस तरीके नाल इनू गेड़ा देना है वा, ठीक है। ये देखो ये परा उत्ते उपर वाला, ये उत्ते वाला जरा परा है ना इंदा, ये वेख लो ये तेज़ हो गया। ये सेड़ वाला भी परा ते दोवें परे तेज़ होणगे। ये थल्लों विखाओ थोड़ा, इस तरीके नाल इनू तेज़ करना है वा। ये भी एक और विखाओ उत्ते कर थोड़ा ऐसे, इनू थोड़ा हाथ नू गेड़ा देना है इस तरीके नाल। देखो ठीक है। और ये स्टील सी चेन, ये वाली स्टील वाली आ, ठीक है। ये लोहे वाली है। ये दूसरी असी इनू भी तेज़ करना, थोड़ा दसदे किस तरीके नाल। इंदा एक गोल होंदी है दूसरी स्टील वाली, एक गोल आ, ठीक है। इनका चोरस दंदा, ठीक है, लोहे वाली का। इनू गोल गेड़ा नहीं देना गा, इनू सिर्फ सीधा ही ऐसे इंदे तरीके नाल सीधा ही लानी हैगी ऐसे। ये देखो जी, ठीक है। ये चोरस हैगी है, ठीक है। ये देखो इनकी धार बड़ी तरीके नाल अच्छे तरीके नाल धार बन गई आ, ये बाहरों भी ते उत्ते वाली साइड भी, ठीक है। और दूसरे इस तरीके नाल देख लें, इनू दंदे नू हिलन नहीं देना ते अपनी रेती है जी इनू अच्छे तरीके सीधे तरीके नाल ही रखनी है। देखो ना किन्नी दंदा इंदा बड़ा तरीका हो गया, ठीक है। इस तरीके नाल भाई तुसी इनू तेज़ करना हैगा। ये लोहे वाली आ, ये स्टील वाली है। ये दोवें, ये अच्छी वाली है, ये थोड़ी हल्की है, पर कम उन्ना ही करना है इन्हें भी, ठीक है।